हेलो किड्स। आज हम पढ़ने वाले हैं फ्रूट नेम। ओके किड्स, बोलिएगा हमारे साथ। एप्पल, एप्पल, ए डबल पी एल एल ई। ई। एप्पल, एप्पल, एप्पल मीन्स सेब। एप्पल मीन सेव। मैंगो, मैंगो, एम एम ए एन एन जी जी ओ। ओ। मैंगो, मैंगो, मैंगो मीन्स आम। मैंगो मीन्स आम। जी जी यू यू ए वी बी ए। गुआभा, गुआभा मीन्स अमरूद। guava means अमरूद। बनाना, बनाना। बी बी ए एन एन ए एन ए ए। बनाना, बनाना। बनाना मीन्स केला। बनाना means केला। ग्रेप्स, ग्रेप्स। जी जी आर आर ए पी पी ई एस। एस। ग्रेप्स, ग्रेप्स। ग्रेप्स मीन्स अंगूर। ग्रेप्स means अंगूर। ओके किड्स, मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में ऐसा ही मजेदार वीडियो लेकर के आपके लिए। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।